हेलो एवरीवन, हेलो एवरीवन, वेलकम टू द लाइव सेशन ऑफ फ्री एकेडमी। एंड टुडे सेशन इज अबाउट एक्स फैक्टर फॉर प्रीलिम्स 2020। ब्रीफली अबाउट माई सेल्फ, आई होप आई एम ऑडिबल। इफ देयर इज एनी इशू प्लीज मेंशन इन द कमेंट बॉक्स। या विल गो अहेड। सो टुडे सेशन इज अबाउट एक्स फैक्टर फॉर प्रीलिम्स 2020। ब्रीफली अबाउट माई सेल्फ, आई एम मोहम्मद सरफराज आलम, IPS 2019 batch through Civil Services 2018 examination, currently undergoing training at Sardar Vallabhbhai Patel National Police Academy in Hyderabad. And before coming to IPS, I was with Indian Ordnance Factory Services through under Ministry of Defence, and before that I have worked brief around 5 years in Bangalore in IT sector. So coming straight to today's topic, that is X factor for prelims 2020. So X factor, the word sounds very fancy, and when we go by the literal meaning of X factor, iska general term mein jab meaning ki baat karenge, so it's about qualities, talents or attributes which are special for positive result. And in this particular session hamara target hai Civil Services 2020 prelims, to uske liye kaun sa क्वालिटीज इम्पॉर्टेंट है सो डैट वी कैन गेट अ पॉजिटिव रिजल्ट. सो वॉट आई ट्राई टू डू इन दिस पर्टिकुलर सेशन, सो आई एम ब्रीफली सिलेक्टेड फ्यू एक्स फैक्टर्स एंड दोज आर बेसिकली दी स्ट्रैटेजीज और क्वालिटीज विच आर रिक्वायर्ड टू गेट अ पॉजिटिव आउटकम इन सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन. ओके, सो द फर्स्ट एक्स फैक्टर अकॉर्डिंग टू मी इज प्लानिंग. So by planning, how do we make a good planning? Plan कैसे करें सिविल सर्विसेज prelims के लिए? उसके लिए सबसे पहला जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है, बुक लिस्ट एंड resources. एंड उसके बाद है हाउ टू prioritize these resources. बिकॉज सी ह्यूमनली ये पॉसिबल नहीं कि सब कुछ पढ़ लिया जाए. थोड़ा सा लाइक वी हैव टू prioritize विच इज़ मोर इम्पॉर्टेंट एंड वी हैव टू फिल्टर द कंटेंट्स. सो टॉकिंग अबाउट द बुक लिस्ट एंड resources. See, even in the market, you will find the same book list. If you see other toppers' videos as well, the book list more or less will be the same. Almost 90% of the toppers follow the same books. But it's their planning which makes the difference. So I'll briefly cover the resources first. I'm getting many messages as well. So there are a few questions as well. I will try to answer those questions at the end of the session, if time permits. So coming back to resources, see, for history, what I would suggest, go to class NCERT from class 6 to class 12th, and more specifically 11th and 12th. Read anyone, either old version or new version, anything is fine. Apart from that, there's a Spectrum that is very popular book for modern history. Go for the new edition. Then see, in this part, first I'm trying to mention all the sources, and then I will tell you to prioritize which sources are more important, so that if time, like considering the time constraints, you can plan your preparation well. So apart from Spectrum, I would suggest go for Tamil Nadu history class 11th, and then for art and culture, go for NCERT class 11th and Introduction to Fine Arts, and then Nitin Singhania sir book or CCRT website, you can refer anyone. For polity, NCERT class 6 to class 12th, and apart from that, Lakshmikant. Geography, NCERT from class 6 to class 12th, and better go for the newer editions. And apart from NCERT, go for GC Leon. And again, in GC Leon, there are two sections, section 1 and section 2. So like both are more important for prelims, but section 1 is more important for prelims. Apart from that, for environment, then you have NCERT biology class 12th. Last four chapters are more important. Apart from that, Shankar environment, I like book for environment. And then for economy, go for NCERT's class 9 to class 12th.
And apart from NCERT books, you can either go for Sriram IAS notes, go and pick the latest one, and then or Ramesh Singh, pick anyone. And if you want conceptual clarity, watch some videos, either some coaching classes videos or Munal videos are good for economy. Then science and tech, like those who are not from the science background, they can refer NCERT NCERT class 8th to 10th book. And apart from that, mostly current affairs will cover the science and tech part. Apart from this, there are certain miscellaneous sources like economic survey and budget. Go for the summary of these two sources. And like from map practice and all, those things I will cover in the next part of this session. And for current affairs, newspaper, follow one of the newspaper, either the Hindu or the Indian Express. And I would suggest to go for a monthly magazine. You can pick any one. I used to study from Vision IAS monthly magazine. And apart from that, there will be PT 365, which will be coming 2 months before the prelims. So I used to refer from Vision IAS monthly magazine compilation and PT 365 as well. So now I will come back to how to prioritize among these sources. Like, see, I told you the list, which is followed by almost all the aspirants. But now 2020 prelims is just less than 4 months from today. So you need to prioritize those who have covered all those sources well, well and good. They can go for revision. But जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, what they can do, they can prioritize. Like prelims थोड़े limited sources में भी कर सकते हैं. See, prelims is very risky. आज के डेट में ये काफ़ी डाइसी हो गया है. So it's better to cover from diverse sources. But अगर time constraint है, because of some reasons आपने प्रिपरेशन लेट स्टार्ट की है, तो उसके बाद भी like there is very high possibility that it can be cracked very easily. तो उसके लिए थोड़ी प्लानिंग और प्रायोरिटाइजेशन भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. तो अब मैं बात करूँगा लाइक दो सोर्सेज वट एवर आई हैव टोल्ड वट यू कैन डू इफ़ यू वॉन्ट टू नोट इट डाउन इन डिटेल्स. डाउनलोड इनसाइट ऑन IAS और IAS बाबा टेस्ट सीरीज फॉर 2020. दे हैव मैंसन दी सोर्सेज. आई हैव बिन जस्ट मैंसन दो सोर्सेज इट सेल्फ बिकॉज आई फॉलो द सेम सोर्सेज. यू कैन ऑल्सो डू द सेम एंड राइट इट डाउन सब्जेक्ट वाइज. सो नाउ कमिंग बैक टू प्रायोरिटाइजिंग दिस सोर्सेज, लुकिंग एट द टाइम कंस्ट्रेंट. सो फर्स्ट थिंग इज क्वालिटी. If you have done NCERT, well and good. If by any chance, if you are not able to do NCERTs, pick Lakshmikant, go through it. And mostly those who are preparing for 2020, they would have done at least one or two readings of Lakshmikant. So अब टाइम है रिविजन करने का, उसको स्मार्टली रिवाइज कीजिए. उसी तरह ज्योग्राफी के लिए, इसके लिए NCERT स्किप मत कीजिए. लाइक क्लास 6 to क्लास 12, इसकी NCERTs अच्छे से कीजिए, बिकॉज NCERTs आर द फाउंडेशन फॉर ज्योग्राफी एंड दे आर रियली वेरी वेरी गुड. इसमें भी अगर आपको टाइम कंस्टेंट है, तो 6 to 8 क्लासेस की ज्योग्राफी थोड़ा स्विफ्टली पढ़ लीजिए. 9th, 10th, 11th एंड 12th, वो अच्छे से पढ़िए. अगेन 11th एंड 12th में दो ज्योग्राफी, ह्यूमन ज्योग्राफी और इकोनॉमिक ज्योग्राफी. उसमें कुछ डेटा आउटडेटेड होंगे, लाइक दोज विल बी फ्रॉम 2001 सेंसस. वहाँ पे आप स्किप कर सकते हैं वो डेटा को. रोड राइट डाउन लेटेस्ट डेटा फ्रॉम लाइक इंडिया बुक और सम अदर सोर्सेज और फ्रॉम लाइक करंट अफेयर्स. हिस्ट्री के लिए NCERT मैंने बताई है, ठीक है. टाइम अगर कंस्ट्रेंट है, तो मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आँख बंद करके स्पेक्ट्रम पिक कीजिए. उसके बाद मेडिवल के लिए तमिलनाडु क्लास 11th की हिस्ट्री है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. अगर जिन्होंने लाइक NCERT कर लिए मेडिवल, तो फिर तमिलनाडु हिस्ट्री मत पिक कीजिए. एंशियंट के लिए NCERT जो है क्लास 11th या क्लास 12th की एक बुक है, उसको पिक कर लीजिए. आर्ट एंड कल्चर के लिए 11th क्लास की NCERT प्लस नितिन सांगवान सिंघानिया की बुक जो है आर्ट एंड कल्चर के लिए, वो कंप्लीट कर लीजिए. इन्वायरमेंट के लिए आपको शंकर करना पड़ेगा, बिकॉज वो सिंगल सोर्स है एंड दैट इज़ द बेस्ट सोर्स फॉर इन्वायरमेंट. इसके साथ साथ NCERT के लास्ट 4 चैप्टर्स कर लीजिए, बिकॉज वो स्ट्रेट फॉरवर्ड और कंटेंट ज़्यादा है नहीं, दैट कैन बी इजली कवर्ड विद इन अ डे. इकनॉमी के लिए अगेन कोई भी एक सिंगल सोर्स पिक कर लीजिए. सपोज आपने NCERT, मोस्टली लोगों ने पढ़ी होंगी, अगर नहीं पढ़ा है तो से इकनॉमी इज़ मोर अबाउट कंसेप्चुअल क्लैरिटी. और जितने भी क्वेश्चन आज के डेट में आ रहे हैं, UPSC पूछ रही है, दोज क्वेश्चन आर मोस्टली फ्रॉम करेंट अफेयर्स बेस्ड और कंसेप्ट बेस्ड. तो अगर आपने सपोज आपने किसी कोचिंग क्लासेस
अटेंड किए हैं, और वहाँ के आपके इकोनॉमी के नोट्स हैं, तो वही पढ़ लीजिए, बेटर है। ज़्यादा नए नए सोर्सेज मत पिक कीजिए, बिकॉज जस्ट 4 मंथ्स बचा है और उसमें आपको प्लान करना है। वो नोट्स पिक कर लीजिए जिन्होंने मृणाल के वीडियोस देखे हैं, या फिर किसी कोचिंग क्लासेस के वीडियोस देखे हैं, या श्री राम IAS के नोट्स पढ़े हैं। तो सिंगल कोई भी एक सोर्स उठाइए इकनॉमी के लिए, अपने सोर्सेज को अभी लिमिटेड कर लीजिए, और जिन्होंने ज़्यादा कर लिया है तो दे कैन रिवाइज। इसके अलावा द अदर मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ टेस्ट सीरीज़। तो मैंने विजन IAS की और इनसाइट IAS की टेस्ट सीरीज सॉल्व की थी, तो जो पहले से सॉल्व कर रहे होंगे टेस्ट, तो वो कंटिन्यू कर सकते हैं दोनों टेस्ट सीरीज़ के साथ। जिन्होंने सॉल्व नहीं किया है तो अभी सिंगल को एक टेस्ट उठा लीजिए। तो प्रायोरिटी के बेसिस पे मैं विजन IAS की टेस्ट सीरीज़ बोलूँगा, वो सॉल्व कीजिए। इसमें 35 टेस्ट हैं, तो टेस्ट की डिस्कशन मैं अभी ये प्रायोरिटाइजेशन के बाद बताऊँगा कैसे करना है टेस्ट सीरीज़। उसके बाद अगर कुछ चाहें आप इनसाइट IAS के कुछ सिलेक्टेड टेस्ट उठा लेंगे, सपोज उन्होंने इकोनॉमिक सर्वे पे एक टेस्ट बनाया होगा वो उठा लीजिए, बजट पे एक टेस्ट होगा वो उठा लीजिए, सपोज आपकी ज्योग्राफी थोड़ी वीक है तो उसमें एक दो टेस्ट होंगे NCERT बेस्ड, वो उठा लीजिए। तो सिलेक्टिवली अगर उठा सकते तो उठा लीजिए, अदरवाइज सिर्फ विजन पे ही स्टिक कर जाइए। उसके अलावा आप जैसे एग्जामिनेशन के पहले एक रिविजन प्लान स्टार्ट होता है, IAS बाबा का भी स्टार्ट होता है और विजन ये इनसाइट ऑन IAS का स्टार्ट होता है। 75 डेज और 60 डेज प्लान होता है, टाइम परमिट करता है तो फॉलो दोज रिविजन प्लान्स। वो ईजली 20-25 मिनट्स पर डे लेता है, बट दैट इज़ वेरी गुड फॉर क्विक रिविजन ऑफ योर लाइक करेंट अफेयर्स एंड स्टैटिक पार्ट। सिंपल वन लाइनर क्वेश्चंस होते हैं तो उनको सॉल्व करने में 20-25 मिनट मैक्सिमम लगता है। उसके बाद आइए करंट अफेयर्स पे। करंट अफेयर्स के लिए मैंने जैसे बोला विजन मंथली करंट अफेयर्स, तो होपफुली लोग पढ़ रहे होंगे, लाइक लास्ट ईयर जून से पढ़ना है, इस साल 2020 मई में एग्ज़ाम है तो अप्रैल तक का पढ़ना है। लेकिन किसी रीज़न से सपोज़ आपके जो स्टैटिक पोर्शंस हैं लाइक हिस्ट्री ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स कवर नहीं हो पाए हैं, तो क्या करें कि विजन IAS के जो मैगजीन्स वो सिलेक्टिवली पढ़िए। लाइक 100 पेजेस का सपोज़ दिसंबर का मैगजीन है, 90 पेजेस के आसपास का, तो उसमें जो इम्पॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए जैसे उसको भी पढ़ लीजिए, क्योंकि अभी आप डिटेल में पढ़ने जाएंगे काफ़ी टाइम ले लेगा, एंड क्लियरिंग प्रीलिम्स इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। प्रीलिम्स क्लियर ही नहीं होगा तो फिर मेंस कैसे देंगे आप। और इसके अलावा विजन का जो PT 365 है दैट विल स्टार्ट कमिंग आई गेस मोस्टली बाई मिड ऑफ मार्च, तो PT 365 जरूर कर लीजिए, ये बेटर है। लाइक क्विक जिन्होंने मंथली मैगजीन किया है उनके लिए तो ये 1 या 2 दिन का काम है, इजली 1 या 2 दिन में वो ये कंप्लीट PT 365 रिविजन कर सकते हैं। और जिनका मंथली मैगजीन अच्छे से नहीं किया हुआ है तो वो उनके लिए PT 365 काफ़ी हैंडी आता है, बिकॉज कम कंटेंट होता है और ईजली आप कर सकते हैं, 2-3 बार इसको रिवाइज कर लेंगे तो यू विल हैव गुड ग्रास्प ओवर करंट अफेयर्स। और इसके साथ एक न्यूज़पेपर रेगुलर पढ़ते रहिए। इसके बाद है इकोनॉमिक सर्वे और बजट। तो देखिए नॉर्मली मैंने क्या किया था, इकोनॉमिक सर्वे का जो पार्ट था सिलेक्टिवली मैंने मतलब एक्चुअल इकोनॉमिक सर्वे के कुछ कंटेंट पढ़े थे, लेकिन टाइम कंस्ट्रेंट है तो समरी उठा लीजिए, समरी GS4 या VIS किसी एक का उठा लीजिए, बजट का भी वैसे ही समरी उठा लीजिए, एंड इफ पॉसिबल बजट का स्पीच देख लीजिए, 2-2.5 घंटे का स्पीच है, डेट विल हेल्प यू अलॉट। क्वेश्चंस कभी कभी आ जाते हैं प्रीलिम्स में बजट और इकोनॉमिक सर्वे से। इसके अलावा लाइक कुछ मिसलेनियस कंटेंट्स आपको बीच बीच में आते रहेंगे, लाइक मैप के अकॉर्डिंग कुछ करंट अफेयर्स में आ जाएंगे, सपोज़ कुछ भी कहीं पे कोई इंसिडेंट हो गया, सपोज नॉर्थ कोरिया ने कहीं पे कुछ या कुछ आइलैंड के इशू चल रहा है, तो उसके एक अराउंड आप एटलस उठाकर वो कंटेंट देख लीजिए, वहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। और मोस्टली ये सब चीज़ें जो आप मंथली टेस्ट मैगजीन्स या फिर टेस्ट लगाएंगे उसमें काफ़ी कुछ कवर रहते हैं, तो वहाँ से भी आपकी मैथ की प्रैक्टिस हो जाती है। इसके अलावा कुछ छोटे छोटे चीज़ें आप नेट से उठा के कर लीजिएगा, लाइक ट्रिब्यूटरीज आते हैं, नेशनल पार्क्स आते हैं, फिर फॉरेस्ट रिपोर्ट, फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है 2017 का होगा नया वाला, वो उठा के उसका समरी देख लीजिए। सेंसस का जो डेटा है सेंसस 2011 का ब्रीफली उसका जो मेन डेटा है वो देख लीजिए, पूरी सेंसस खरीदने की ज़रूरत नहीं है, उसका आपको कंपाइलेशन मिल जाएगा या फिर उसका ब्रीफ कंटेंट कहीं से भी उठा के देख लीजिए। तो ये था सोर्सेज। पहले देखिए पहले पार्ट में मैंने आपको बताया ओवरऑल सोर्सेज, सेकंड पार्ट में बताया कि इसमें से कौन कौन से आप प्रायोरिटाइज कर लीजिए। बेस्ट होता है कि अगर आप पूरे सोर्सेज कर लें, लेकिन अगर टाइम कंस्ट्रेंट है, आपने थोड़ा लेट स्टार्ट किया प्रीलिम्स के लिए, या फिर किसी रीज़न से मतलब आपका कोर्सेज कंप्लीट नहीं है, तो थोड़ा प्रायोरिटाइज कर लीजिए, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको कीजिए।
तो ये पहला जो एक्स फैक्टर था डेट वॉज प्लानिंग, मैंने उसके दो पार्ट्स आपको बताए। दूसरा एक्स फैक्टर व्हाट आई हैव जॉल्टेड डाउन इज कॉन्फिडेंस। तो कॉन्फिडेंस आएगा कैसे? तो व्हाट आई फील इट कम्स थ्रू प्रैक्टिस एंड रिविजन। और प्रैक्टिस और रिविजन करना क्या है? प्रैक्टिस के लिए बेस्ट सोर्स है गो फॉर अ गुड टेस्ट सीरीज। मैंने आपको बताया गुड टेस्ट सीरीज विजन या फिर इनसाइट आईएएस, वो डेली बेसिस पे सॉल्व कीजिए। उसके अलावा टाइम बचता है तो कुछ मतलब रैंडम क्वेश्चंस कहीं कहीं आपको वेबसाइट पे या फिर टेलीग्राम चैनल्स पे मिल जाएंगे, कुछ सॉल्व कर लीजिए। टाइम कंस्ट्रेंट है तो स्टिक टू वन टेस्ट सीरीज। उसके बाद आता है रिविजन बुक्स, जो स्टैंडर्ड बुक्स है और जो अदर रिसोर्सेज हैं, तो उसके लिए मैं क्या सजेस्ट करूँगा, आपको उनको प्लान प्रॉपरली करना पड़ेगा। तो मैं क्या मतलब मैंने क्या किया था, या अगर मैं अगर 2020 दे रहा होता तो मैं अपने लिए क्या करता, दैट आई एम गोइंग टू टेल यू। तो सपोज आपके पास 4 मंथ अभी हैं, तो मैं इन 4 मंथ को लास्ट मंथ को, एक जो लास्ट मंथ है मंथ ऑफ मे, उसको कम्प्लीटली रिजर्व रख देता फॉर रिविजन एंड कॉन्सोलिडेशन। और जो नेक्स्ट 3 मंथ्स यानी फेब मार्च अप्रैल, उसके लिए मैं एक प्लान प्रिपेयर करता। तो मैं क्या सजेस्ट करूँगा, आप 15 दिन का प्लान बनाइए। लाइक 3 मंथ है, 3 मंथ में अराउंड आपको कितने, 12 वीक्स आ जाएंगे। तो 2 वीकली यानी फोर्टनाइटली एक प्लान बनाइए। ओवरऑल प्लान आपका रहेगा 3 मंथ्स का। लास्ट मंथ को बफर रखिए, क्योंकि काफ़ी कुछ आपका छूट जाएगा, तो वहाँ पे आपके पास एटलीस्ट बफर स्पेस रहेगा, कवर कर सकेंगे। तो पहले 3 मंथ्स में पहला काम क्या कीजिए कि जितने भी सोर्सेज हैं जो मैंने बताया या आपने कहीं और से पढ़ा है, उसको लिस्ट डाउन कर लीजिए। दैट विल बी योर टू डू लिस्ट। इसमें कुछ नया एडिशन आएगा तो आप बाद में अपडेट कर सकते हैं, बट एक जगह आप लिख कर रख लेंगे इसको, तो आपको ईजी रहेगा कि हाँ मुझे ये चीज़ें करनी है, तो चीज़ें मिस नहीं होंगी। तो आपको आइडिया भी रहेगा कब आपने इसको पढ़ा, कब आपको रिवाइज़ करना है, तो प्लानिंग में ये हेल्प करेगा। तो पहला चीज़ है टू डू लिस्ट प्रिपेयर करना। सेकेंड क्या है, मैं मतलब आपको रिविज़न करना है, तो उसके लिए मैं थोड़ा सा आपको बताऊँगा कि टेस्ट सीरीज के अकॉर्डिंग अपने सोर्सेज को रिवाइज़ कीजिए, अदर वे यानी जो सोर्सेज रिवाइज़ कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली टेस्ट सीरीज लगाइए। तो इसके लिए मैं क्या सजेस्ट करूँगा, आप देखेंगे विजन के अभी अराउंड 21 या 22 टेस्ट सीरीज आ चुके हैं। तो मैंने एक पेपर पे सिंपल सा सैंपल बनाया, आपको दिखा रहा हूँ, होप इट्स विजिबल। तो ये देखिए मैंने टेस्ट नंबर 1 to 35 लिख दिए हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया है, टेस्ट 1 and टेस्ट 2, ये पॉलिटी का टेस्ट है, मार्क कर दिया पॉलिटी। 3 and 4 इज़ फ्रॉम ज्योग्राफी, मैंने मार्क कर दिया ज्योग्राफी टेस्ट सीरीज। उसी तरह 9 टेस्ट नंबर 9, 10 and 11 अगेन पॉलिटी से है। टेस्ट नंबर 12, 13 and 14 हिस्ट्री से है। फिर लास्ट में फुल लेंथ टेस्ट है, बीच में इकोनॉमिक सर्वे का टेस्ट है। तो आप एक लिस्ट बना लीजिए, या आप जो शेड्यूल उठाएंगे विजन का, उसमें आपको मिल जाएगा कौन सा टेस्ट किस सिलेबस से है। तो सपोज पॉलिटी के लिए आपके पास 5 मॉड्यूल वाइज टेस्ट हैं, उसके बाद फुल लेंथ टेस्ट में पॉलिटी के क्वेश्चंस कवर होंगे। हिस्ट्री के वैसे ही 5 मॉड्यूल वाइज टेस्ट हैं, और फिर फुल लेंथ टेस्ट में हिस्ट्री के क्वेश्चंस कवर होंगे। उसी तरह इकोनॉमिक्स के 3 हैं, ज्योग्राफी के 4 हैं, एनवायरनमेंट के 3 हैं, साइंस एंड टेक का 1 है, इकोनॉमिक सर्वे का 1 है, और ये स्कीम्स वगैरह का 1 टेस्ट सीरीज है। तो अब क्या करें, सपोज मैं नेक्स्ट 15 डेज के लिए प्लान कर रहा हूँ, तो मैंने प्लान किया है कि मुझे हिस्ट्री पढ़नी है। तो व्हाट आई विल डू फॉर नेक्स्ट 2 वीक्स, अपनी कैपेबिलिटी को देखते हुए कि मैं चलो इस दिनों में स्पेक्ट्रम का रिविज़न कर सकता हूँ, तो मैं नेक्स्ट 15 डेज का क्या करूँगा, स्पेक्ट्रम रिविज़न के लिए उठाऊंगा। और उससे रिलेटेड जो जो टेस्ट सीरीज हैं, या आपने पहले लगा लिया है तो उसको रिविज़न के लिए ले आइए, या जो टेस्ट आपने नहीं लगाया है हिस्ट्री का तो उसको पिक कर लीजिए। सपोज़ 12, 13 and 14 टेस्ट जो हैं ये हिस्ट्री के टेस्ट हैं, और मैंने आज मान लीजिए है आपका ये 2nd फेब, और मैंने प्लान किया है 15 फेब तक का पहला फेज, उसके लिए मुझे प्लानिंग करनी है अपनी स्टडीज़। तो इसमें मैं क्या करूँगा, हिस्ट्री के 3 टेस्ट और स्पेक्ट्रम रिविज़न कर लूँगा। इसके अलावा मैं कोई मंथली मैगजीन अपना एक साथ में इंक्लूड करूँगा। हो सकता है सपोज विजन दिसंबर का मैंने नहीं पढ़ा है, दिसंबर 2019 का जो मंथली मैगजीन है उसको पिक कर लूँगा। इसके अलावा टाइम बचेगा तो मैं पॉलिटी का एक रिविज़न का टेस्ट उठा लूँगा। सपोज टेस्ट 1 and टेस्ट 2 है, तो उसमें एक टेस्ट उठा लूँगा। देखिए 35 टेस्ट हैं, आपके पास अराउंड 12 वीक्स है, तो हर वीक में एटलीस्ट 3 से 4 टेस्ट आपको लगाने पड़ेंगे, तभी आपका जो सिलेबस है कम्फर्टेबली कम्प्लीट होगा और रिविज़न भी हो पाएगा, और तभी कॉन्फिडेंस आएगा। तो 1 वीक में अगर आप 2 टेस्ट लगा रहे हैं तो ऐसे ही उठाइए, सब्जेक्ट का जो उठाइए उसी का जो सब्जेक्ट है स्टैटिक पार्ट उसको रिविज़न कीजिए। उसके बाद सपोज मैं जो नेक्स्ट फेज है आपका, पहले 2 वीक हो गए, उसके बाद वाले 2 वीक का मान लीजिए प्लानिंग कर रहे हैं, यानी आपने 16 फेब टू 29 फेब के लिए प्लानिंग की है, तो उसमें क्या कीजिए,
इसमें अगर कुछ पेंडिंग रह गया है तो उसको उठा लीजिए कि हाँ चलो इसके नेक्स्ट वाले जो फेज़ हैं 15 डेज़, उसमें कंप्लीट करूँगा। उसमें आप लक्ष्मी, सपोज लक्ष्मीकांत का फर्स्ट 15 डेज़ में आपने 10 चैप्टर कंप्लीट किया, तो नेक्स्ट 15 डेज़ में क्या ऐड कीजिए, 10-15 चैप्टर फिर से प्लान कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली टेस्ट उठा लीजिए और जो रेगुलर टेस्ट आ रहे हैं डेट वाइज उसको लगाते रहिए। इससे क्या होगा कि आप मतलब सिंक में भी रहेंगे, पुराने टेस्ट सीरीज़ आपकी रिवाइज़ भी हो पाएंगे और मतलब आप जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसका नॉलेज आपका टेस्ट सीरीज़ के थ्रू होता जाएगा। इसलिए मैंने बोला है कि अपने टेस्ट को वैसे ही प्लान कीजिए, सब्जेक्ट का रिवीजन उसके अकॉर्डिंगली टेस्ट लगा लीजिए, और अदर वे यानी आप टेस्ट सीरीज जो उठाए हैं टेस्ट सीरीज उठाइए, उसके अकॉर्डिंगली जो जो सब्जेक्ट आता है उसको अपने रिवीजन में ले आइए, और इसके साथ साथ आप अपना करंट अफेयर्स और न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए। अभी क्या करें, न्यूज़पेपर में थोड़ा टाइम कट आउट कर लीजिए, लाइक ट्राई कीजिए कि 1-1.5 घंटा से ज़्यादा न्यूज़पेपर में ना जाए, क्योंकि आपको प्रीलिम्स के लिए काफ़ी प्रैक्टिस करना पड़ेगा, प्रीलिम्स काफ़ी डाइसी हो गया है। मतलब कुछ मेरे फ्रेंड्स ऐसे हैं जिनका मतलब 140 से कम कभी आता ही नहीं था प्रीलिम्स में, लास्ट ईयर प्रीलिम्स नहीं निकला है। कुछ लोग ने जो प्रॉपर प्लानिंग किया तो उनका आराम से निकल गया। सो प्रीलिम्स में रिस्क मत लीजिए बिल्कुल भी, अच्छे से पढ़ाई कीजिए इसके लिए। तो ये सेकेंड एक्स फैक्टर था कॉन्फिडेंस, उसके लिए मैंने आपको बता दिया टेस्ट सीरीज और रिविजन। थर्ड एक्स फैक्टर इज डोंट गेट ओवर स्ट्रेस्ड। सी प्रीलिम्स में आपको कूल माइंड से रहेंगे, छोटी छोटी गलतियाँ नहीं होंगी, तो उसके लिए यू हैव टू बैलेंस बिटवीन स्टडी एंड योर हेल्थ। अभी से आप कम्प्लीटली एग्जॉस्ट हो जाएंगे, सपोज आप सो ही नहीं रहे, 4-5 घंटे सो रहे हैं, तो जब लाइक प्रीलिम्स आएगा मई में तब तक आप फटिग हो जाएंगे, और जब एग्जामिनेशन के दिन जाएंगे अब नींद भी पूरी नहीं रहेगी, थके रहेंगे, मे भी हो सकता है कुछ लोग बीमार भी पड़ जाते हैं प्रीलिम्स से पहले। तो टेक केयर ऑफ हेल्थ, बैलेंस बहुत ज़रूरी है। सेकेंड पार्ट है यानी आपको ओवर स्ट्रेस कैसे नहीं होना, उसके लिए आपको है जो फर्स्ट 3 मंथ्स में आप रिवाइज कर रहे हैं आपका लास्ट मंथ एक बफर का है, उसमें अगर आप प्रॉपरली कॉन्सोलिडेट कर लेते हैं और एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं तो आपको टेंशन नहीं होगा एग्जामिनेशन का। थोड़ा टेंशन सबको होता है, वो नेचुरल है, इवन टॉपर्स जो हैं मतलब 150 पे जो लाते हैं उनको भी एग्जामिनेशन के पहले टेंशन होता ही होता है, बट उसको कम कर सकते हैं अगर आप प्रॉपरली रिवाइज कर लें, कॉन्सोलिडेशन कर लें इसका। यानी लास्ट मंथ ऑफ मे जो है इसके लिए मैंने रखा है मंथ, यानी मे मंथ में प्रॉपर अपने मतलब शेड्यूल को फॉलो कीजिए, उसमें प्रॉपर 7 आवर्स स्लीप लीजिए, बच्चे हुए टाइम में प्रॉपरली पढ़ाई कीजिए और रिविजन वगैरह फोकस कीजिए। और देखिए ऐसा मतलब लोग जितना भी पढ़ें, सपोज जो 1 साल पहले से भी पढ़ रहे हैं, तो ये फिजिबल नहीं हुआ कि लास्ट के 1 मंथ में आप हर कुछ रिवाइज कर सकें, तो वहाँ पर आपको सिलेक्टिव होना पड़ेगा। एग्जामिनेशन के कुछ दिन पहले ऐसा लगेगा कि आपको बिल्कुल भी कुछ याद नहीं है, वो नेचुरल है, सबके साथ होता है, लेकिन अगर आपने पहले से प्रॉपरली स्टेप वाइज पढ़ा होगा तो आपको एग्जामिनेशन के टाइम याद आ जाएगा। और अगर आप मतलब एक हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो कर रहे होंगे तो एग्जामिनेशन के दिन भी आप थोड़ा कूल रहेंगे, छोटी छोटी गलतियाँ नहीं होंगी, ठीक है। तो ये प्रॉपर मतलब एक्स फैक्टर, 3 एक्स फैक्टर ही हैं। इसके अलावा आपको मतलब गिव योर बेस्ट, राइट द एग्जाम विद कॉन्फिडेंस, दीज आर द एक्स फैक्टर्स अकॉर्डिंग टू मी फॉर प्रीलिम्स फॉर 2020 एज वेल और फॉर एनी फ्यूचर एग्जामिनेशन एज वेल। तो इसके अलावा अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं तो यू कैन टाइप, बिकॉज वी हैव अराउंड 5 मिनट्स लेफ्ट, आई विल ट्राई टू आंसर दोज क्वेश्चन। और वट आई विल डू, आई हैव नोटेड डाउन फ्यू क्वेश्चन, आई विल ट्राई टू आंसर दोज क्वेश्चन एज वेल। If you have any questions, please type in the comment box. Yeah, one person has, Salis has said that, can you share the book list? Salis, what you can do, simply go to Insight on IAS website, download 2020 test series ka plan. Usme jo book list unhone mention kiya hai, that is the extensive book list. Usse jyada matlab padhne ki zarurat hi nahi hai. Aur maine kya bataya hai, usme aapko prioritize karne ko bata diya hai. Agar pehle se aapne kab sab kuch kar chuke hain, to aap के लिए इजी होगा, लेकिन अगर आपने सब कुछ नहीं किया है तो जो मैंने बताई है उनको फॉलो कर लीजिए, तो एटलीस्ट यू विल बी होपफुल कि प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आया था मुझे, विजन मैगजीन को कैसे पढ़ें, लाइक 90 पेजेस का है, कुछ लोग कहते हैं कि 2-3 दिन इसको लग जाता है पढ़ने में, तो आई विल शो यू माई आईपैड, जस्ट 1 मिनट। मैं क्या करता हूँ, मैं सॉफ्ट कॉपी पढ़ता हूँ, तो अब हार्ड कॉपी पढ़ रहे तो प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए, जैसे मैं आपको एक दिखा रहा हूँ जो 365 मेंस के पहले मैंने पढ़ा था,
तो मैं क्या करता हूँ, पहले राउंड में जब पढ़ता हूँ मैगजीन, करंट अफेयर्स वगैरह कुछ भी, तो मैं सिलेक्टिवली उनको अंडरलाइन करता हूँ। तो पहला कलर देखेंगे येलो से मैंने अंडरलाइन कर दिया, ठीक है। इससे क्या होता है कि पूरा मैगजीन 7-8 घंटे में मैं एक रीडिंग लगा लेता हूँ। पहली बार में आपको कंटेंट बहुत ज़्यादा याद नहीं रहेंगे, यू माइट फॉरगेट मेनी थिंग्स, उसके लिए टेंशन मत लीजिए। क्योंकि अगर आप लाइन बाई लाइन इसको याद करने की कोशिश करेंगे पहली रीडिंग में, तो ये विजन मैगजीन 2 से 3 दिन ले लेगा, एंड डैट विल बी लाइक मेंटली टॉर्चरस एज वेल। अब क्या करता हूँ, एक बार पढ़ने के बाद 3-4 दिन के बाद मैं इसको फिर उठाता हूँ। उसमें मैं क्या करता हूँ, इसको फिल्टर कर देता हूँ कि प्रीलिम्स के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है। ये प्रीलिम्स में आपको एनालिसिस पार्ट वगैरह की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंगली मैं देखें, मैं दूसरा कलर यहाँ पे होगा, आपको ये दिख रहा होगा ऑरेंज कलर टाइप का, लाइट ब्राउन। तो ये पॉइंट्स जो हैं प्रीलिम्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसी तरह अगर मैं पढ़ रहा हूँ तो मेंस के कुछ पार्ट जो एनालिसिस पार्ट आते हैं वो होते हैं। तो इस तरह आप भी, मतलब सपोज आप हार्ड कॉपी पढ़ रहे हैं, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि पहले राउंड में एक रीडिंग लगा लीजिए विजन मैगजीन की, 6-7 घंटे 8 घंटे चले लेंगे, ठीक है। एक दिन में नहीं होता, 2 दिन में लगा लीजिए। उसको 3-4 दिन के बाद फिर से उठाइए। उसमें क्या करें, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको सिलेक्टिवली मार्क कर लीजिए। इसके नोट्स बनाने के पीछे मत जाइए, क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाएगा। अगर नोट्स बनाना भी है तो बहुत ही ब्रीफ बनाएंगे इसके करंट अफेयर्स का। मैंने नहीं बनाई थी इसकी नोट्स मंथली मैगजीन की, क्योंकि मैंने अंडरलाइन करके और हाईलाइट करके वैसे रखा था, तो मुझे पता होता था प्रीलिम्स के लिए क्या रिवाइज करना है, मेंस के लिए क्या रिवाइज करना है। तो मत, और लाइक पहले फेज में आपने 7-8 घंटे में इसको लाइटली अंडरलाइन कर लिया, सेकेंड में आप कंटेंट को फिल्टर कर लीजिए प्रीलिम्स और मेंस के अकॉर्डिंगली। उससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम आप जब उठाएंगे इसको रिविज़न करने के लिए, तो आपका 3-4 घंटे में ही पूरा मैगजीन रिविज़न हो जाएगा और आपको कंटेंट भी ज़्यादा याद होगा। तो सेकेंड रिविज़न में आपने, फर्स्ट रिविज़न में सॉरी, आपने 4 घंटे लिए। उसके बाद अगर आप 1 महीने 1.5 महीने बाद उठाएंगे इसको रिवाइज़ करने के लिए, 1.5-2 घंटे के अंदर ये हो जाएगा आराम से। लास्ट में ऐसा हो जाएगा कि मान लीजिए आपको ग्लांस करना है प्रीलिम्स से 10 दिन पहले, तो मैंने 10 दिन पहले सपोज मैंने जब प्रीलिम्स दिया था तो विजन के मैगजीन्स मुझे रिविज़न करने थे, तो मुझे एक दिन में मैं 6-7 मंथ के मैगजीन्स रिवाइज़ कर लेता था, जस्ट बिकॉज मैं ऐसे अंडरलाइन करके रखता था। तो डैट विल हेल्प यू, और अपने अपने स्टाइल भी होता है, तो इफ़ यू आर कम्फर्टेबल विथ सम अदर स्टाइल उसको फॉलो कीजिए। बट क्रक्स यही है कि एग्जामिनेशन के पहले आप ट्राई कीजिए रिवाइज करने का। सी अदर क्वेश्चंस पीपल आर आस्किंग, हाउ टू प्रिपेयर फ्रॉम होम। यार इंटरनेट इज़ ए वेरी पावरफुल टूल, अगर आप इसको यूज़ कर सकते हैं स्मार्टली तो प्रिपेयरिंग फ्रॉम होम इज़ नॉट ए बिग टास्क, आराम से कर सकते हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम डैट ऑनलाइन क्लासेस भी अवेलेबल हैं। सपोज आपका कोई कंटेंट या कोई सब्जेक्ट आपका वीक है, तो उसके लिए ऑनलाइन क्लासेस एनरोल कर लीजिए, या फिर आपको वीडियोस भी मिल जाएंगे यूट्यूब वगैरह पर या फिर टेलीग्राम वगैरह पर, वहाँ से देख लीजिए। क्लासेस भी ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट ये है कि आपको कनेक्टेड रहना पड़ेगा, क्या चल रहा है, UPSC कैसे ट्रांसफॉर्म कर रही, कैसे इवॉल्व कर रही क्वेश्चंस को। तो उसके लिए हो सकता है अगर आप एक छोटा सा स्टडी ग्रुप बना रहे 3-4 लोगों का, तो डैट विल बी हेल्पफुल। अगले क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं इकोनॉमिक सर्वे एंड बजट के लिए। सी इकोनॉमिक सर्वे एंड बजट, ये प्रीलिम्स में भी हेल्पफुल है, मेंस में बहुत ही हेल्पफुल है। क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड मेंस में आ रहे हैं लास्ट 2 साल से। तो प्रीलिम्स के लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एटलीस्ट समरी तो जरूर पढ़ लीजिए इकोनॉमिक सर्वे का। 50-60 पेजेस के समरी आएंगे आपको, या तो GS स्कोर का आएगा या फिर विजन IAS का आएगा या इनसाइट ऑन IAS का है, किसी का समरी उठा के पढ़ लीजिए। इसको 1-2 बार पढ़ेंगे आपको मोटे मोटे कंटेंट याद हो जाएंगे, और जब इसका टेस्ट सीरीज लगाएंगे तो आपको वहाँ पे जो ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं यानी कहाँ से क्वेश्चंस बन रहे हैं उसका आइडिया लग जाएगा। तो जब रिवीजन में आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा, आप याद कर लेंगे। और डायरेक्टली क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में नहीं भी बन रहे हैं तो एलिमिनेशन राउंड से या फिर कुछ अलग ट्रिक से आप, या थोड़ा सा मतलब स्मार्ट गेस से भी आप क्वेश्चंस बना सकते हैं अगर आपने एक बार भी पढ़ लिया है तो। सो ये मेरे साइड से दिस वाज द ऑल विच आई वांटेड टू कवर। इसके अलावा कुछ और क्वेश्चंस आपके पास होंगे तो यू कैन मैसेज मी ऑन माई इंस्टाग्राम और सेंड या कमेंट इन द लिंक बिलो इन दिस यूट्यूब वीडियो, एंड आई विल ट्राई टू आंसर दोज क्वेश्चंस। ओके, थैंक यू, ऑल द बेस्ट।